हेलो एंड वेलकम दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज मैं आपको ले जाने वाला हूं नृसिंहनाथ टेम्पल, गंधमादन हिल के गोद में वो एक वाटरफॉल जिसका नाम है कपिलधार वाटरफॉल। तो आज मैं ट्रैक करके आपको दिखाऊंगा। मेरे साथ में है हमारे वीडियो सर, महेश सर, आकाश और मैं। तो आइए ट्रैक करते हैं और आपको भी दिखाते हैं एडवेंचर ट्रैक। दिस ट्रैक कनेक्ट विथ नेचर। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
जोर ही होता है। तो दोस्तों ऐसा व्यू देखने के लिए आप लोग को ट्रैकिंग करके कपिलधार वाटरफॉल के पास आना पड़ेगा। बहुत ही एडवेंचर ट्रैक। आप लोग आइए और इस वाटरफॉल का स्टनिंग व्यू देखिए, साथ में प्रकृति का आनंद भी लीजिए। जो आपको ये वीडियो पसंद आएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल और ऑल को प्रेस कर लेंगे तो इस प्रकार जो भी वीडियो हम लाएंगे आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आपको पहुँचता रहेगा। तो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन गुड बाय, राइट सर।